सब्सक्राइब कीजिए आरसी ट्रैक्टर टाउन चैनल को और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। धन्यवाद। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो। नमस्कार साथियों, कैसे हो आप? सभी अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज आपका स्वागत है एक और नई वीडियो के अंदर। आज की अपनी वीडियो है नए ट्रैक्टर की। ठीक है, आज हम एक नया ट्रैक्टर बनाए हैं जिसका नाम होलैंड होगा, न्यू होलैंड। ठीक है, और ये हमने उसका जो नीचे वाला साइज़ होता है वो हमने निकाल लिया है और इसका साइज़ आप लोग देख सकते हो। ये मैंने पहले ही काट लिया था, इसकी वीडियो में किसी कारणवश नहीं बना पाया। ठीक है, तो इसका जो नाप है वो आप देख लीजिए। मैं सारा इसका नाप है वो आपको बता दूंगा। हमारा जो पहले वाला जॉन डियर था उसी के सेम है लगभग। ठीक है, कोई थोड़ा बहुत डिफरेंस है पीछे के साइज़ का, बाकी सेम है। क्योंकि इसका जो टायर डालने वाला जो नट है वह इस ट्रैक्टर का छोटा है और उसका थोड़ा बड़ा है, तो वो बड़ा मिल नहीं पाया, इसलिए थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा। ठीक है, बाकी सेम ही है। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये जो मटेरियल है वह पीवीसी प्लाई का मटेरियल है। ठीक है, इसे आप घर पर आसानी से ट्रैक्टर बना सकते हो। ये जो सामान है इसकी जो गरारी लगती है वह ग्राइंडर की गरारी है। ठीक है, मोटर पर जो गरारी छोटी गरारी होती है वह भी ग्राइंडर की है और ये बड़ी वाली भी ग्राइंडर की है। ठीक है, ये टायर भी पीवीसी पाइप की है। ठीक है, उसके ऊपर का जो भाग है वह चप्पल का जिससे चप्पल बनती है उसका भाग है। ठीक है, तो चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेट्स गो, बने रहिए आप वीडियो के अंदर पूरी जानकारी पाने के लिए।